जय हिंद मित्रों, आपको बेहतर तरीके से पता है कि हमें जिंदा रहने के लिए भोजन की, पानी की और साथ ही साथ एयर, जिसे हम वायु बोलते हैं, की आवश्यकता होती है। भोजन और जल के बगैर तो हम कुछ क्षण जिंदा रह सकते हैं, लेकिन हमारी प्राण वायु अर्थात वायु या फिर एयर के बगैर जिंदा रहना यहाँ पर तो कल्पना ही नहीं की जा सकती। दोस्तों, ये प्राण देने वाला वायु अर्थात प्राण वायु अगर हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है तो कभी कभी ये हमारे लिए इतना घातक क्यों बन के उभर आती है, एक आंधी के रूप में, तूफान के रूप में, या फिर कहे तो स्टॉर्म के रूप में, या फिर थंडर स्टॉर्म का नाम सुना होगा आपने, टॉर्नेडोज का, साइक्लोन्स का। ये सब चीजें क्या होती है, क्यों बनती है, एयर हमारे लिए इतना घातक क्यों साबित हो जाती है, इन सारी चीजों को आज हम बात करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। आप हमारे साथ बने रहे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं, हमारा पहला पॉइंट है एयर एक्सर्ट प्रेशर। एयर जो है वो प्रेशर एक्सर्ट करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि सबसे पहले हम ये समझेंगे, क्या एयर हमारा प्रेशर को एक्सर्ट करता है या फिर एयर में मौजूद पार्टिकल हमारा प्रेशर को एक्सर्ट करता है। तो एयर में मौजूद पार्टिकल जो बल लगाता है अपने बॉडी पर, हमारे बॉडी पर, उसके द्वारा लगाया गया बल को हम एयर प्रेशर कहते हैं, है ना। द फोर्स एक्सर्टेड ऑन यू बाय द टीनी पार्टिकल्स प्रेजेंट इन द एयर इज कॉल्ड एयर प्रेशर। कोई दिक्कत तो नहीं इसे समझने में? अब तो कंफ्यूजन नहीं होगी। प्रेशर हमारा एयर के द्वारा नहीं बल्कि एयर में मौजूद छोटे छोटे पार्टिकल के द्वारा लगाया जाता है। बच्चों, कंफ्यूजन वाली बात वहां आती है जब हमारे पास टर्म हो एयर एंड विंड। दोनों में अंतर क्या है भाई? तो हम ब्लोइंग एयर यानी कि मूविंग एयर को विंड बोलते हैं। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि भाई साहब, इस विंड का डायरेक्शन क्या होता है? तो इसे समझाने की कोशिश करेंगे एक एग्जाम्पल लेते हुए। हम दो रीजन लेते हैं, R1 और दूसरा हमारा R2। रीजन मतलब यहाँ पर कारण नहीं बल्कि क्षेत्र। हम इस R1 का एयर प्रेशर ज्यादा है, हाई एयर प्रेशर है, और R2 का एयर प्रेशर लो है, कम कर दिए हैं। ठीक है, तो हम एक बात हमेशा याद रखेंगे कि विंड की डायरेक्शन हमेशा हाई एयर प्रेशर रीजन से लो एयर प्रेशर रीजन की ओर होता है, अर्थात विंड का डायरेक्शन R1 से R2 की ओर होगा। पहले केस की यदि बात करते हैं कि R1 का यदि एयर प्रेशर 860 mm ऑफ Hg हो और R2 रीजन का एयर प्रेशर 760 mm ऑफ Hg हो, तब इस केस में तो हमारा यहाँ पर एयर प्रेशर कम है, अर्थात विंड का डायरेक्शन R1 से R2 की ओर होगा, और ये भाई सब कुछ स्पीड से हमारा बढ़ रहा होगा। तो यहाँ पर हम स्पीड को बोल देते हैं S1, इस विंड का स्पीड। दूसरे केस में देखते हैं, हमारा R1 का एयर प्रेशर 960 mm ऑफ Hg और R2 का एयर प्रेशर 760 mm ऑफ Hg। इस R2 रीजन का हमारा एयर प्रेशर कम है, अर्थात ये विंड का डायरेक्शन किधर होगा? R1 से R2 की ओर होगा, और कुछ स्पीड के साथ जा रहा होगा, तो हम इसे S2 स्पीड बोल देते हैं। अब आपके दिमाग में यह आ रहा होगा कि किस केस में हमारा स्पीड ज्यादा होगा विंड का? S1 हमारा यहाँ पर ज्यादा होगा या फिर S2 ज्यादा होगा? तो बच्चों, हम देखेंगे कि डिफरेंस कितना है हमारा एयर प्रेशर का, दोनों रीजन के बीच एयर प्रेशर का डिफरेंस कितना है। तो पहले केस में डिफरेंस हमारा 100 mm ऑफ Hg है और दूसरे केस में 200 mm ऑफ Hg है। जिस केस में हमारा डिफरेंस ज्यादा होगा एयर प्रेशर का, उस केस में स्पीड हमारा उतना ज्यादा होगा। तो अर्थात यहाँ पर S2 ये स्पीड जो है ये वाला ज्यादा होगा, किससे? S1 से। अर्थात इस केस में एयर का स्पीड या फिर कह सकते हैं विंड का स्पीड हमारा ज्यादा होगा इसके सापेक्ष। कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ तक समझने में बच्चों? अगला पॉइंट है हमारा ऑन हीटिंग। हीट करने पर एयर जो है ना वो एक्सपेंड करता है, यानी कि फैलता है। जब फैलेगा भाई तो ऑक्यूपाइज मोर स्पेस, बहुत ज्यादा जगह लेगा हमारा। और क्या होता है, वो जो एयर गर्म हुआ वो हमारा ऊपर उठ जाता है ना, राइजेज अप, ऊपर उठ जाता है। तो हमने क्या सीखा कि जब एयर को गर्म करते हैं तो वो एक्सपेंड करता है। एक्सपेंड करेगा तो क्या होगा? जगह ज्यादा लेगा, है ना, जगह वहां पर खाली होगा, और वो वहां का एयर कहां पर चला जाता है? ऊपर उठ जाता है, राइज कर जाता है, ऊपर उठ जाता है। हम एक एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करेंगे। मान लीजिए हमारे पास दो यहाँ पर रीजन ले लेते हैं, पहला और दूसरा। इसका मतलब हम ले लेते हैं ये कोल्ड एयर है हमारा, सही है। इस रीजन में हमारा कोल्ड एयर है, और इस रीजन का हम एयर को क्या कर देते हैं? वार्म कर देते हैं, है ना, गर्म कर देते हैं, वार्म एयर। जब ये वाला भाई साहब एयर वार्म होगा तो यहाँ का ये एयर कहाँ जाएगा? उठ करके ऊपर जाएगा, क्योंकि राइजेज जब ऊपर उठता है, जैसे ही ऊपर उठेगा तो ये एक्सपेंड भी करेगा गर्म करने के बाद, तो ये हमारा बड़ा हो जाएगा ये रीजन, सही है, कोई दिक्कत तो नहीं। अब क्या होता है, इसके आसपास जो कोल्ड एयर रहेगा, कोई भी रीजन में यदि वहां का वायु गर्म होता है तो वायु तो हमारा उठ करके ऊपर चला जाता है। उसके आसपास में जो ठंडी एयर रहती है वो क्या करता है? इसको भरने के लिए, यहाँ की खाली जगह को भरने के लिए दौड़ता है ना, पूरा लगता है कि रेस चल रही हो। इस दौड़ने के क्रम में क्या होता है बच्चों? यहाँ पर हमारा कॉन्वेक्शन करंट जनरेट होता है, जिसे हम विंड करंट भी बोलते हैं। और यही कॉन्वेक्शन करंट या फिर विंड करंट के कारण हमारा ये थंडर स्टॉर्म सामने आता है, या फिर हम कह ले टॉर्नेडोज या फिर साइक्लोन, ये सारी चीजें इसके कारण होता है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कॉन्वेक्शन करंट और विंड करंट। बच्चों, हम बात करते हैं
आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने यहाँ पर लिखा है बैरोमीटर। ये क्या होता है? तो भाई साहब ये एक युक्ति है, इक्विपमेंट है किस चीज की? तो किसी भी जगह का एटमॉस्फेरिक प्रेशर फाइंड करने के लिए, ज्ञात करने के लिए हम बैरोमीटर का यूज करते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं समझने में बच्चों? बच्चों जब भी हम पृथ्वी की बात करते हैं तो उसे समझाने के लिए एक ग्लोब का सहारा लेते हैं, है ना? तो ग्लोब क्या होता है भाई? तो पृथ्वी का एक नमूना, मॉडल कह सकते हैं आप। इसे समझने की कोशिश करते हैं कि हम आखिर ग्लोब का अध्ययन कैसे करते हैं। तो आपको बता दें यहाँ पर कि ये इसे एक पृथ्वी की तरह अगर हम कंसीडर करें तो पूरे पृथ्वी को ये काल्पनिक रेखा है ना, यानी कि माना हुआ इमेजिनरी रे के द्वारा हम यहाँ पर क्या करते हैं, इसको दो बराबर भागों में बांट दिए। ये अपर रीजन और ये हमारा लोअर रीजन। इस रेखा को, जो पूरे ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटता है, उसे हम क्या बोलते हैं? ये तो इक्वल भाग में बांट रहा है ना, इसे हम इक्वेटर बोलते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं समझने में? और देख रहे होंगे बच्चों क्या कि इस इक्वेटर के इधर भी हमारा कुछ रेखा है, ये रहा कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से जा रहा है। तो ये लेटा हुआ रेखा है ना, लेटी हुई लाइन है ना, तो हम इसे क्या बोलते हैं? लेटा हुआ, यानी कि लैटिट्यूड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लैटिट्यूड। इसे समझने की कोशिश कीजिएगा बच्चों, ये हमारा क्या हो जाएगा? लैटिट्यूड। बात करते हैं बच्चों, ये वाला लाइन आप देख रहे होंगे कुछ इस प्रकार से, कुछ इस तरीके से। ये खड़ा वाला है ना, ये लैटिट्यूड, और ये लंबा वाला है ना, कुछ इस तरीके से खड़ा है, तो इसे लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। इस रे को हम क्या बोलते हैं? लाइन को यहाँ पर लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। उम्मीद करता हूं बच्चों यहां तक तो समझ में आई होगी बातें। लॉन्गिट्यूड, ठीक है बच्चों। अब बात करते हैं क्या चीज कि जब ये हमारा ग्लोब अपना काम कर रहा था, अर्थात पृथ्वी की हम बात कर रहे हैं, है ना, तो इस रीजन में सूरज का रोशनी तो डायरेक्ट पड़ता है हमारा, क्योंकि सूरज का रोशनी हमारा डायरेक्ट कहां हिट करता है? तो इक्वेटर, यानी कि इस एरिया में हमारा डायरेक्ट हिट करता है। सूरज बाबा यहां पर मान लीजिए है, और यहां से सूरज की रोशनी आकर के डायरेक्ट यहां पर हिट करेगा। कोई दिक्कत तो नहीं। अब ये वाला रीजन क्या हो जाएगा? इक्वेटर, यानी कि बीच वाला, तो ये वाला तो वार्म हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। गर्म होने से क्या होगा कि यहाँ का एयर जो है ना वो उठ करके ऊपर जाने लगेगा, सही है। और लेकिन इधर वाला रीजन क्या होता है? ठंडा होता है। क्या? क्योंकि सूरज का रोशनी नहीं पहुंच पाता है, और इधर वाला रीजन भी हमारा ठंडा होता है, तो सूरज का रोशनी नहीं पहुंच पाता इस वजह से। तो ये ठंडी एयर इधर भी है और ठंडी एयर इधर भी है, और बीच में सूरज का रोशनी पड़ा और यहाँ का एयर गर्म होकर के उठ करके ऊपर चला गया। तब क्या होगा कि ये ठंडा वाला एयर भाई साहब इस जगह को फील करने के लिए इधर से इधर हमारा भागेगा। यहाँ पर हम इधर से इधर न बोल करके क्या बोलेंगे? इसे नॉर्थ पोल बोलते हैं, और इसे क्या बोलते हैं? साउथ पोल, यानी कि नॉर्थ से साउथवर्ड डायरेक्शन की ओर जाएगा भरने के लिए, और इधर का एयर भी हमारा इसे भरने के लिए कुछ इस तरीके से जाएगा। लेकिन बच्चों एक बात बता दूं कि ये जो एयर का डायरेक्शन होता है ना, ये स्ट्रेट नहीं होता है, एक लाइन में नहीं होता है कि साउथ से, ये साउथ से माफ कीजिएगा, नॉर्थ की ओर, या फिर नॉर्थ से साउथ की ओर। ये हमारा कुछ मतलब ऐसे हिल जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो पृथ्वी है हमारा वो कुछ इस तरीके से घूम रहा है, इस वजह से एयर हमारा ये बिल्कुल एक सीधी डायरेक्शन में नहीं पहुंच पाता है। उम्मीद करता हूं बच्चों ये चीज थोड़ी बहुत भी समझ में आई होगी। बच्चों आपने जरूर सुना होगा कि इंडिया में गर्मी के मौसम में कभी कभी हमारा मानसून दस्तक दे देता है ना। इस मानसून के आने का कारण क्या होता है? तो इसे समझने की कोशिश करते हैं। ये रहा हमारा प्यारा सा देश इंडिया, और बात कर रहे हैं हम किस मौसम का? तो गर्मी के मौसम का। होता क्या है कि गर्मी के मौसम में इधर तो ये हमारा समुद्र है, समुद्र का पानी भी गर्म होता है, इसकी भी कुछ हीट होती होगी, और ये जमीन वाला भाग जो है ये भी हमारा हीट होता होगा, है ना। तो होता क्या है कि ये वाला जो रीजन होता है ना, इसके अपेक्षा ज्यादा गर्म होता है। ये H2 जो है हमारा, ये ज्यादा गर्म होता है। किससे? इस वाले से। कोई दिक्कत नहीं से समझने में। अब इधर क्या होता है? ये वाला एरिया हमारा गर्म है, पानी क्या हो रहा है? वाष्प बन करके ऊपर उठ रहा है ना, जो जाकर के वहां पर ड्रॉपलेट बनाएगा। ड्रॉपलेट के बाद वो इकट्ठा होकर के, ठंडा होकर के, वो कंडेंस होकर के बादल का फॉर्म करेगा। लेकिन ये ऊपर उठ ही रहा होता है ना, क्योंकि बादल बनने की प्रक्रिया चल रही होती है गर्मी के मौसम में। तब क्या होता है कि ये वाला भाई साहब तो ज्यादा ही गर्म होता है, तो यहाँ का हवा तो ज्यादा बेचैन हो जाता है, तो ऊपर उठ जाता है जल्दी से। यहाँ का हवा ऊपर उठेगा तो ये वाला जगह खाली होगा। ये वाला एरिया का जो हवा है वो इसकी अपेक्षा कम गर्म है, तो इधर से इधर ये भागेगा इसको भरने के लिए। बच्चों माफी चाहूंगा यहाँ पर वीडियो में त्रुटि के लिए। खैर बात करते हैं, हमारा वायु H1 एरिया से H2 एरिया में जाता है, लेकिन यहाँ पर H1 एरिया में हमारा ये वायु में क्या रहता है? तो छोटा छोटा बारिश की बूंदे, ड्रॉपलेट, जो कि ऊपर में जाकर के हमारा क्लाउड फॉर्मेशन करेगा। लेकिन उसी बीच में ये हमारा हवा का तेज झोंका H1 एरिया से H2 में जाता है, और जो अपने साथ उस ड्रॉपलेट यानी कि पानी की बूंदों को भी बहा करके लेकर के, मतलब हवा के साथ लेकर चले जाता है। तो हम लोग ऑब्जर्व करते हैं क्या चीज कि तेज हवा के साथ बारिश की छोटी छोटी बूंदे या फिर कभी कभी बड़ी बूंदे हमारे पास आती है, जिसे हम लोग मॉनसून का आना समझते हैं। बच्चों उम्मीद करता हूं कि यहां तक आप समझ में आई होगी। बच्चों खैर इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोज के साथ हम आपसे मिलते रहेंगे, और खैर मैं आपसे वादा करता हूं कि आपके अगले वीडियोज में मैं आपके साथ रहूंगा कि ये थंडर स्टॉर्म का कारण क्या होता है, ये टॉर्नेडोज या फिर साइक्लोन आने का रीजन क्या होता है, और ये चीज आने के बाद हमारी पहली प्राथमिकता क्या होनी चाहिए कि हम इससे बचने के लिए हमें क्या कदम उठाए जाने चाहिए। इन सारी चीजों के साथ मैं आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।